ਅਕਾਲ ਜੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ। ਇਤਿਹਾਸ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਬਲਵਾਨ ਹੁੰਦਾ, ਇਹ ਕਦੇ ਵੀ ਝੁਕਦਾ ਨਹੀਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਸਮੇਂ-ਸਮੇਂ ਤੇ ਸਾਨੂੰ ਹਲੂਣਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਵਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੋ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਯਾਦ ਕਰੋ ਉਹ ਵੇਲਾ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਮਹਾਰਾਜੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਮਹਾਰਾਜਿਆਂ ਦੀ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਬਾਦਸ਼ਾਹਤਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਵੰਡਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ। ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਉਸ ਥਾਂ 'ਤੇ ਹਾਂ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਦਾ ਆਖਰੀ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਰਾਤ ਕੱਟੀ ਸੀ। ਜੇ ਮੈਂ ਸਹੀ ਹੋਵਾਂ ਤਾਂ 1849 ਦਾ ਵੇਲਾ ਸੀ, 31 ਦਸੰਬਰ ਸੀ ਉਹ, ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਮਹਾਰਾਜੇ ਨੇ ਰਾਤ ਕੱਟੀ ਸੀ ਇਸ ਥਾਂ 'ਤੇ। ਉਹਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਇੱਥੇ ਹਰ ਚੱਪੇ 'ਤੇ, ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਹਰ ਰੁੱਖ ਦੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਪਿਆ ਵਾ। ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਤੁਰਾਂ ਫਿਰਾਂਗੇ ਇੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਪੈੜਾਂ ਨੇ, ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਹਰ ਜ਼ਰਾ ਸਲਾਉਣ ਜੋਗਾ, ਉਹਨੂੰ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਸਿਜਦਾ ਕਰਨ ਜੋਗਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਸੇ ਥਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੀ ਸਾਡਿਆਂ ਨੇ ਆਜ਼ਾਦ ਭਾਰਤ ਦੇ ਸਮੇਂ ਪੁਲਿਸ ਦੇ ਤਸ਼ੱਦਦ ਵੀ ਸਹੇ ਨੇ ਇਸੇ ਧਰਤੀ ਦੇ ਉੱਤੇ। ਅਤੇ ਅੱਜ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਨ ਲਈ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਣਗੇ ਸਰਦਾਰ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਆਪਸੀਆਂ 'ਚ ਸਵਾਵਾਂ ਲਵਾਂਗੇ ਅਤੇ ਜਾਣਾਂਗੇ ਸਾਰੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ, ਕਿੱਥੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦੇ ਘੋੜੇ ਵੱਜਦੇ ਹੁੰਦੇ ਸੀ, ਕਿੱਥੇ ਰਸੋਈ ਹੁੰਦੀ ਸੀ, ਕਿਹੜੇ ਰੁੱਖ ਨੂੰ ਕੀ ਕਿਹਾ ਜਾਂਦਾ ਵਾ, ਕੀ ਉਹਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਆ, ਕਿਵੇਂ ਸਾਡਾ ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਲੰਡਨ ਗਿਆ, ਕਿਵੇਂ ਉਹਨੂੰ ਮਾਂ ਤੋਂ ਵੱਖ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਕਿਵੇਂ ਉਹ ਭਾਰਤ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਕਿਹੜੀ ਉਹਦੀ ਧੀ ਨੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਵੋਟ ਦਾ ਅਧਿਕਾਰ ਦਵਾਇਆ ਸੀ। ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਕਰਾਂਗੇ, ਆਓ ਚੱਲੀਏ। ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਨੇ ਮਨਪ੍ਰੀਤ ਬਾਈ ਜੀ, ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਇਤਿਹਾਸ ਦੇ ਉੱਤੇ ਚੰਗੀ ਪਕੜ ਰੱਖਦੇ ਨੇ। ਸਰ, ਸਾਨੂੰ ਕਿੱਥੋਂ ਦੱਸਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰੋਗੇ ਜੀ? ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਮੈਮੋਰੀਅਲ ਕੋਠੀ ਬੱਸੀਆਂ 'ਚ ਤੁਹਾਡਾ ਸਵਾਗਤ ਜੀ, ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਮੋਸਟ ਵੈਲਕਮ। ਆਓ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਬਖਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਫਤਿਹ ਦਾ ਸਾਂਝ ਪਾਵਾਂਗੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬੜੇ ਧੰਨਵਾਦੀਆਂ, ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਸਮਾਂ ਸਾਨੂੰ ਦਿੱਤਾ, ਬੜੇ ਹੀ ਅਸੀਂ ਸ਼ੁਕਰਗੁਜ਼ਾਰ ਹਾਂ ਤੁਹਾਡੇ, ਜੋ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣਾ ਕੀਮਤੀ ਸਮਾਂ ਕੱਢ ਕੇ ਅੱਜ ਇਸ ਸਾਡੀ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਹੋ ਕਿ ਸਾਡਾ ਇਤਿਹਾਸ ਕਿੰਨਾ ਵਿਸ਼ਾਲ ਆ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਤੁਹਾਡਾ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਸ਼ੁਕਰੀਆ। ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਨ ਦੁੱਗਣੀ ਰਾਤ ਚੌਗਣੀ ਤਰੱਕੀ ਬਖਸ਼ੇ। ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ ਅਸੀਂ ਉਸ ਤਸਵੀਰ ਤੋਂ ਸਾਹਮਣੀ ਤੋਂ। ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸ਼ੇਰੇ ਪੰਜਾਬ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਦੇ ਫਾਊਂਡਰ, ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਦੇ ਪਿਤਾਮਾ, ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਮਹਾਰਾਜਾ ਜੀ। ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤੇ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਿਲਕੁਲ ਅਨਪੜ੍ਹ ਸੀ, ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ, ਸਿਰਫ ਸਾਈਨ ਕਰਨਾ ਹੀ ਜਾਣਦੇ ਸੀ ਜੀ। ਦੁਨੀਆਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਸਰਾ ਮਹਾਰਾਜਾ ਹੋਇਆ ਰਾਜਾ ਅਕਬਰ, ਜਿਹੜਾ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ ਸੀ, ਜਿਸਨੇ 9 ਦਰਬਾਰੀ ਰੱਖੇ ਹੋਏ ਸੀ ਆਪਣੇ, ਉਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਬਿਲਕੁਲ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ, ਸਿਰਫ ਸਾਈਨ ਕਰਨਾ ਜਾਣਦੇ ਸੀ। ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੀ ਪ੍ਰਤਿਭਾ, ਆਪਣੀ ਸੂਝਬੂਝ, ਆਪਣੀ ਸਿਆਣਪ, ਆਪਣੇ ਦਿਮਾਗ, ਆਪਣੇ ਮਾਇੰਡ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਰਾਜ ਐਸਟੈਬਲਿਸ਼ ਕੀਤਾ ਸੀ ਜੀ। ਇਹ ਨਕਸ਼ਾ ਦਿਖਾ ਰਿਹਾ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸਮੇਂ 'ਚ ਸਾਡਾ ਪੰਜਾਬ 5 ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ ਕਿੱਥੋਂ ਤੇ ਕਿੱਥੇ ਤੱਕ ਸੀ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ, ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਿੰਧ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ, ਬਲੋਚਿਸਤਾਨ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ, ਕਾਬੁਲ, ਕੰਧਾਰ, ਜੰਮੂ ਕਸ਼ਮੀਰ, ਹਜ਼ਾਰਾ, ਅੱਟਕ, ਰਾਵਲ ਪਿੰਡੀ, ਜੇਵਲ, ਜੇਲਮ, ਗੁਜਰਾਤ, ਸਾਰਾ ਸਤਲੁਜ ਤੱਕ ਦਾ ਏਰੀਆ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਪਤਾ। ਸਾਡੀ ਕੌਮ ਇੱਥੋਂ ਤੱਕ ਫੈਲੀ ਹੋਈ ਸੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਜਿਹੜੀ 5 ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ, ਇਸੇ ਲਈ ਬੋਲੀ ਜਾਂਦੀ ਸੀ ਨਾ, 5 ਦਰਿਆ ਵਿੱਚ ਆ ਰਹੇ ਸੀ ਸਾਡੇ 5 ਦਰਿਆ। ਹੁਣ ਦੇਖ ਲਓ ਕਿੱਥੋਂ ਤੱਕ ਸੀ, ਜੇਲਮ, ਸਤਲੁਜ ਜੀ ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ, ਬਹੁਤ, ਕਾਬੁਲ ਤੋਂ ਕੰਧਾਰ ਤੱਕ। ਇੱਕ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਨੀ ਚਾਹੁੰਦਾ ਕਿ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਅਮਰੀਕਾ, ਜਿਹੜੀ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਪਾਵਰ ਆ, ਅਜੇ ਤੱਕ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਜਿੱਤ ਨਹੀਂ ਪਾਈ, ਪਰ ਇਕੱਲੇ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਸੀ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੌਜ, ਸਿੱਪੇ ਸਲਾਰ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਅਫਗਾਨਿਸਤਾਨ 'ਤੇ ਜਿੱਤ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕੀਤੀ। ਹਰੀ ਸਿੰਘ ਨਲੂਰ ਵਰਗੇ ਸਰਦਾਰ ਜੀ, ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਨੇ ਇਸ 5 ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਲਗਾਤਾਰ ਕੰਟੀਨਿਊਲੀ 40 ਸਾਲ ਰਾਜ ਕੀਤਾ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, 1799 ਤੋਂ 1749 ਤੱਕ ਜੀ। ਆਪਣੀ ਸੂਝਬੂਝ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਸਿਆਣਪ 'ਤੇ ਨਾਰਾਜ਼ ਕੀਤਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਧਰਮ ਦਾ ਬਰਾਬਰ ਸਤਿਕਾਰ ਕੀਤਾ, ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਦਾ ਨਿਰਾਦਰ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਜਿਵੇਂ ਫਕੀਰ ਅਜ਼ੀਜ਼ੁਦੀਨ ਹੁਣੀ ਵੀ ਸੀ ਉਸ ਸਮੇਂ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਹਰ ਇੱਕ ਧਰਮ ਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਤਿਕਾਰ ਕੀਤਾ। ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝੀ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਖੁਦ ਅਨਪੜ੍ਹ ਸੀ, ਪਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰਾਜ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਅਨਪੜ੍ਹ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਬਿਲਕੁਲ, ਜਿਹੜਾ ਸਾਖਰਤਾ ਦਾ ਸੀ ਉਹ ਬਹੁਤ ਉੱਚਾ ਲੈਵਲ ਸੀ ਉਹਨਾਂ ਦਾ, ਸਾਖਰਤਾ ਨੇ ਰੱਖਿਆ। ਅਤੇ ਇਸ ਸਮੇਂ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦੇ ਸਮੇਂ ਇਸ ਪੰਜਾਬ ਦੀ, 5 ਦਰਿਆਵਾਂ ਦੇ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ, ਜਿਹੜੀ ਰਾਜਧਾਨੀ ਲਾਹੌਰ ਸੀ ਜੀ, ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਸ਼੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ 40 ਤੋਂ 45 ਕਿਲੋਮੀਟਰ ਦੀ ਦੂਰੀ 'ਤੇ, 27 ਜੂਨ 1849 ਈਸਵੀ ਨੂੰ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਕਾਲ ਚਲਾਣਾ ਕਰ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜੀ। ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਅਕਾਲ ਚਲਾਣਾ ਕਰ ਜਾਣ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਡੇ ਬੇਟੇ ਖੜਕ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੂੰ ਗੱਦੀ 'ਤੇ ਬਿਠਾਇਆ ਗਿਆ ਜੀ। ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਬੇਟਾ ਨੌ ਨਿਹਾਲ ਸਿੰਘ, ਮਹਾਰਾਣੀ ਚੰਦ ਕੌਰ, ਮਹਾਰਾਜਾ ਸ਼ੇਰ ਸਿੰਘ, ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਗੱਦੀ ਚੇਨ ਵਾਈਜ਼ ਚੱਲਦੀ ਆ। ਅਤੇ ਲਾਸਟ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਾਰੀ ਆਉਂਦੀ ਆ ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਦੀ।
जिन्हां दी अज तुसी इस विरासती कोठी दे विच विजिट करना है। शेरे पंजाब महाराजा रणजीत सिंह दी सब तो छोटी धर्म पत्नी महाराणी जिंद कौर जिन्हां नूं हुण तक असीं ढाडी जत्थियां राहीं कविसरियां राहीं इतिहास दे विच महाराणी जिंदा दे नां नाल संबोधन कीता जी। जिंद कौर सी जी, उहनां दी कुखों 6 सितंबर 1838 ईस्वी नूं लाहौर दे विच उहनां दा जन्म होया। 6 सितंबर 1838 ईस्वी नूं लाहौर दे विच इहनां दा जन्म होया जी। महाराजा रणजीत सिंह दे अकाल चलाना कर जाण तो बाद जदों 4 साल का समा बतीत होया डोगरे जिहड़े कि सिख फौज दे विच सिख आर्मी दे विच 1 रुपया तनखाह ते भर्ती होए सी उहनां ने सिखां नूं आपस विच लड़ाउणा शुरू कर दित्ता सी। ना किसे नूं राजा बन दिंदे सी ना किसे नूं वजीर बन दिंदे सी, सारा राज आप हड़पना चाहुंदे सी जी। महाराणी जिंद कौर ने एक अहम फैसला लिया, इतिहास क्रिएट किया गया सी। सिख जिहड़ा हिस्टरी आ तुसीं फोल के देखो इहदे विच इतिहास क्रिएट किए गए ने, बिल्कुल कोई होर इतिहास नहीं होया सिख इतिहास तो बिना जी, इहदे विच ही इतिहास रचे गए ने जी। इतिहास की क्रिएट किया गया सी कि जदों महाराजा दलीप सिंह 5 साल दे होए, हुण तुसीं आप देख लो कि 5 साल दे बच्चे नूं किन्नी सोझ हुंदी आ। बिल्कुल 5 साल दे होए 15 सितंबर 1843 वाले दिन राज तिलक किया गया ते इस सोने के सिंघासन से बिठा के लाहौर का वारस लाने गया सी इन्हां जी। इस सोने का सिंघासन 1820 तो 1830 दे विच हफीज मुहम्मद मुल्तानी जो कि लाहौर का रहने वाला सी उसने महाराजा रणजीत सिंह लई तैयार करवाया सी जी। सरे प्योर गोल्ड का सी, सारा गोल्ड का सी। क्योंकि उहदा कारण इह कि क्योंकि सिख महाराजां दी ताकत दा इजहार ही इन्हां चीज़ां तों होया करदा सी। बिल्कुल बादशाहत तां इट शोज दी पावर ऑफ सिख एम्पायर जी जी बिल्कुल। उस तो बाद 1853 ईस्वी विच लॉर्ड डलहौजी साडे पंजाब दा गवर्नर जनरल बणिया जी। उसने की कीता इस नूं लाहौर तों उठवाया, उठवा के कलकत्ते ले आया। अच्छा कलकत्ते उसने की कीता कारीगर लगवाए, लकड़ का नमूना तैयार करवाया दे नाल दा उहदे ते सोने दीआं पत्रां चढ़वा के उहनूं अपने कोल रख ले। कॉपी कीता उन्होंने भी, उन्होंने भी गां कापी किया 1879 दे विच इस नूं इंग्लैंड लई रवाना कर दिता गया। मतलब जो ओरिजिनल सी ओह इंग्लैंड लै गए क्योंकि जदों अंग्रेज सानू आजादी दे के गए ने जिन्नियां भी बहुमुल्लियां चीज़ां होईयां जिहदे विच महाराजा रणजीत सिंह का सोने का तख्त जी, महाराजा रणजीत सिंह का कोहिनूर हीरा जी, होर भी अणगिणत बहुमुल्लियां चीज़ां जिन्हां दा असीं वर्णन नहीं कर सकते वह अपने नाल लै गए ते साढ़े कोल आ इह नमूने जी। ते मैं एक तुहाडे नाल एक गल सांझी करनी चाहां कि जिहड़ा तुसीं अज म्यूजियम विजिट करन आए हो ये असीं टोटली म्यूजियम इंग्लैंड दे म्यूजियम की 90% कॉपी कीता जी। ਇਹ ਹੂ ਬਹੂ ਇੰਗਲੈਂਡ ਹੈਗਾ ਕੀ ਉੱਥੇ ਆਮ ਜਿਵੇਂ ਕਿਸੇ ਨੇ ਜਾ ਕੇ ਦੇਖਣਾ ਹੋਵੇ? ਹਾਂਜੀ ਸਰ, ਉਹਦੀ ਬਕਾਇਦਾ ਟਿਕਟ ਲੱਗੀ ਹੋਈ ਆ। ਮੈਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਵੀ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੇ ਬਹੁਤੇ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਗਿਆ ਨੂੰ ਜੁਗਾਂ ਹੋ ਗਏ, ਬਿਲਕੁਲ ਮੈਂ ਕਹਿੰਦਾ ਗਈ ਨਹੀਂ ਹੋਣੇ ਨਹੀਂ ਸਰ। ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਸਮਾਨ ਸੋਨੇ ਦਾ ਤਖ਼ਤ, ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਦਾ ਕੋਹਿਨੂਰ ਹੀਰਾ, ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਦੀ ਪਗੜੀ, ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੋਸਚਿਊਮ, ਹੋਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਔਰਨਾਮੈਂਟਸ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਮਹਾਰਾਣੀ ਜਿੰਦਾ ਦੇ ਔਰਨਾਮੈਂਟਸ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਉੱਥੇ ਪਿਆ ਜੀ। ਉਹਦੀ ਆਪਾਂ 90% ਕਾਪੀ ਕੀਤਾ, ਇਹ ਅੱਜ ਵੀ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਿਆ ਸਰ। ਇਹਦਾ ਵਜ਼ਨ ਲਗਭਗ 3 ਕੁਇੰਟਲ ਦੇ ਆ ਜੀ। 3 ਕੁਇੰਟਲ ਲਗਭਗ ਆਲਮੋਸਟ ਜੀ। ਅਤੇ ਇਸ ਤੋਂ ਬਿਨਾਂ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਤਸਵੀਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਨਜ਼ਰ ਆ ਰਹੇ ਆ ਇਹ ਉਸ ਸਮੇਂ ਦੇ ਇਹ ਉਸ ਸਮੇਂ ਇਹ ਦਰਬਾਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਜੀ। ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਉਹ ਫਕੀਰੂ ਅਜੀਜੂਦੀਨ ਆ, ਫਕੀਰ ਅਜੀਜੂਦੀਨ ਮੌਲਵੀ ਜੀ ਜਿਹੜੇ ਉਹ ਸੀ। ਇੱਧਰ ਹੈ ਡੋਗਰੇ ਨੇ ਸਾਰੇ, ਇਹ ਜੋ ਡੋਗਰੇ ਉਹ ਨੇ ਦਰਸ਼ਕੋ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਜੜਾਂ 'ਚ ਤੇਲ ਪਾਇਆ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਸਰ। ਜੇ ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਆ ਇਸ ਤਦਾਰ 'ਤੇ ਖੜ੍ਹਾ, ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਆ ਕੇ ਖੜ੍ਹਾ, ਇਹ ਡੋਗਰਿਆਂ ਦੀ ਬਦੌਲਤ ਹੀ ਖੜ੍ਹਾ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ। ਅੱਗੇ ਚੱਲੀਏ ਇਸ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਵਿੱਚ ਹੋਰ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ। ਜਿੱਦਾਂ ਕਿ ਇਹ ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਦਾ ਨਮੂਨਾ, ਦੀ ਰੈਪਲੀਕਾ ਆਫ ਦੀ ਸਵਾਰਡ ਆਫ ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ, ਕਾਫੀ ਆਕਾਰ ਦੇ ਲੰਬੀ। ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਨਮੂਨਾ ਇਹਦਾ ਜੇ ਓਰੀਜਨਲ ਦੇਖੀਏ ਅਸੀਂ, ਓਰੀਜਨਲ ਇੰਗਲੈਂਡ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਈ ਆ ਇਹ ਮਿਊਜ਼ੀਅਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਇਹ ਲਗਭਗ 30 ਤੋਂ 40 ਕਿਲੋ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਜ਼ਨ ਹੋਵੇਗਾ। 30-40 ਕਿਲੋ ਹਾਂਜੀ, ਠੀਕ ਆ, ਲਾਜ਼ਮੀ ਬਹੁਤ ਮਜ਼ਬੂਤ ਆ। ਮੈਂ ਅਪੀਲ ਕਰੂੰਗਾ ਵੀ ਜੋ ਇੰਗਲੈਂਡ 'ਚ ਬੈਠੇ ਨੇ ਘੱਟੋ ਘੱਟ ਯਾਰ ਉਹ ਆਪਣੇ ਰਾਜ ਦੀਆਂ ਨਿਸ਼ਾਨੀਆਂ ਤਾਂ ਦੇਖ ਲਓ ਯਾਰ ਜਾ ਕੇ, ਹੈ ਨਾ? ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ ਜੀ। ਇਹ ਤਸਵੀਰ ਜਿਹੜੀ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ ਪੋਰਟਰੇਟ 1852 ਈਸਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸੂਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲੈਂਡੌਰ ਨਾਂ ਦਾ ਹਿੱਲ ਸਟੇਸ਼ਨ, ਪਹਾੜੀ ਏਰੀਆ ਜਿੱਥੇ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਗਰਮੀ ਦੀਆਂ ਛੁੱਟੀਆਂ ਮਨਾਉਣ ਲਈ ਲੈ ਕੇ ਗਏ ਸੀ, ਕਿਉਂਕਿ 9 ਸਾਲ ਦੀ ਉਮਰ ਸੀ ਜਦੋਂ ਮਾਤਾ ਨਾਲੋਂ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵੱਖ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਕਸਟਡੀ 'ਚ ਲੈ ਲਿਆ ਸੀ ਇਹਨਾਂ ਮਹਾਰਾਣੀ ਜਿੰਦ ਕੌਰ ਤੋਂ ਵੱਖ ਕਰਕੇ। ਇਹ 1852 ਈਸਵੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੋਰਟਰੇਟ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸ਼ਾਹੀ ਚਿੱਤਰਕਾਰ ਹੋਇਆ ਜਾਰਜ ਵਿੱਚੀ।
जॉर्ज विची द्वारा तैयार किया गया पोर्ट्रेट। इस तस्वीर के महाराजा दलीप सिंह के गले के एक लॉकट देख रहे हो, वो भी तस्वीर आ जी विक्टोरिया लगता हाँ वो महाराणी विक्टोरिया की तस्वीर, क्योंकि महाराणी विक्टोरिया महाराजा रणजीत सिंह के सिख राज तो बड़ी प्रभावित सी जी। उन्हों का मनना सी कि एक अनपढ़ होने के बावजूद इन्ना सोहना राज किया तो इन्ना लम्मा समा राज किया। इतिहास अज भी इस गल की गवाही भरता, तुम सारे इतिहास बारे जाणू हो जी, पढ़े हो तो सानू पता कि जिन्ना चर महाराजा रणजीत सिंह रहे ने उन्ना चर जिहड़े अंग्रेज साडे पंजाब दे विच दाखल नहीं, बिल्कुल सारा भारत वो लाल हो चुका सी ते सिर्फ यही हरा सी। ए जिहड़ा लॉकट आ महाराजा रणजीत सिंह नू इन्हां दा गवर्नर होया लॉर्ड ऑकलैंड जी, उहदे राहीं इह भेजिआ गिआ जिहड़ा महाराजा रणजीत सिंह ने इन्हां दी छोटी उम्र दे विच गल दे विच पा दित्ता सी महाराजा दलीप सिंह दे। 9 महीने 11 दिन दे सी महाराजा दलीप सिंह जी जदों महाराजा रणजीत सिंह जी अकाल चलाणा कर जांदे ने। शेरे पंजाब महाराजा रणजीत सिंह की सब तो छोटी धर्मपत्नी महाराणी जिंद कौर, जिसनों असं महाराणी जिंदा के नाम संबोधन करते हैं, ये औलखा की धी सी, मन्ना सिंह औलख उन्हां दी बेटी सी। उस तरह डट के अंग्रेजों ने टक्कर ली है इसने। एक लार्ड डलहौजी ने एक बुक के मैनशन किया लिखा कि जलावतन, जलावतन हों देश नकाला, क्योंकि इन्हों देश नकाला दिता गया। लार्ड डलहौजी कहता कि देश नकाले तो बाद जे साड़ी अंग्रेज सरकार किसी भारतीय औरत तो डरती है वह आ महाराणी जिंद कौर। महाराणी जिंद कौर जो आप औरतों सशक्तिकरण की गल करते हैं तो इन्हों का नाम बहुत सत्कार के लिया जाता, वो गल वक्री है कि आप अगे नहीं लिया पाते। बिल्कुल सही गल जी। महाराजा रणजीत सिंह महाराणी जिंद कौर ने छोटी उम्र च ही सिंह सजाया, हर तरह का ज्ञान दिता, चाहे वह राजनीतिक विद्या, समाजिक विद्या, धार्मिक विद्या, शस्त्र विद्या, हर तरह की। 1845-46 पहला एंगलो सिख युद्ध होया जी, जिदे विच डोगरियां की गदारी गुलाब सिंह डोगरा, तेज सिंह मिसर, लाल सिंह मिसर उन्होंने साडे नाल गदारी की, जिदे विच की किया जिथे सानू बारूद के गड्ढे जाने से उत्थे सरों के ते रेते के गड्ढे भेजे गए जी। बिल्कुल मुद्दगी दी लड़ाइया मुद्दगी संभराओ जी गुजरात, जिदे विच की होया साडी सिख फौज जितदी जितदी हर गई ते साडे पंजाब दे उत्ते अंग्रेजां दा कब्जा शुरू हो गया। शाह मुहम्मद एक सरकार बजी, फिर जो जितती जितती हर गई तो शाह मुहम्मद जी का कलाम के शाह मुहम्मद एक सरकार बजो फौजा जित के अंत न हारिया ने। वह कारण की सी ना साढ़े सिर पर महाराजा रणजीत सिंह का साया तो ना महाराणी जिंद कौर जी हाथ फड़ के सिख फौज न जी सेध दी। डोगरिया ने इस चीज़ का बखूबी फायदा उठाया, सिखा गुमराह किया कि तुहाड़ी हार का कारण ही तुहाड़ी मां। तो इन्हों 1847 ईस्वी सिखूपुरा किला लाहौर के नज़रबंद कर दिता गया, बच्चे अपनी कस्टडी लै लिया, जिदा मैं पहले ही तुम्हें दस चुका 9 साल की उम्र च माँ तो अलग अलग कर दिते जी, अलग कर दते। उस तो बाद 1849 ईस्वी इन्हों पूर्ण रूप से देश नकाला दे के काठमांडू नेपाल विखे भेजा गया। बच्चे ये स्कॉटलैंड का डॉक्टर होया सर जॉन स्पेंसर लॉगिन, तो उन्होंने पत्नी लेडी लीना लॉगिन साइकोलॉजिस्ट, बच्चों का स्पैशलिस्ट पेडरेटिक स्पैशलिस्ट, तो एक स्कॉटलैंड सर्जन होया बहुत तकड़ा। लार्ड डलहौजी ने इसकी ड्यूटी लाई कि तू बच्चे का माइंड वाश कर दे, भर दे कि तेरा सिख धर्म ना कोई लेना देना, ब्रेन वॉश माइंड वॉश। इस तरह ही ड्यूटी निभाते हुए इन्होंने बच्चे का माइंड वाश कर दिता। तो इतों दुनिया के जिहड़ा सब तो ज्यादा खजाना महाराजा रणजीत सिंह को होया जी, उसका चार्ज भी डॉक्टर लॉगन नू दे दिता गया, पावर ऑफ अटॉर्नी सारी ले ली, ले ली दे के इन्हें जो कुछ होना लिखवा के इंग्लैंड सारा शाही खजाना इंग्लैंड भेज दिता गया जी। महाराजा रणजीत सिंह अपने सज्जे डोले राइट आर्म से एक कोहेनूर हीरा महन्या करते, वह कोहेनूर हीरा इंग्लैंड पहुँचाने वाले डॉक्टर लॉगन, ये बंदा जी ने पहुँचाया। बिल्कुल जी, इसने इन्हों तो लिया, बच्चे तो गिफ्ट करवा लिया अपने आप में लैके। इन्होंने लार्ड डलहौजी नूं दिता, लार्ड डलहौजी ने 1850 ईस्वी च लैदर की बैल्ट बनवा के उहदे पवा के लैके गया फिर महाराणी विक्टोरिया। लिखा ऑन माई आर्म, जदों इन्हां दा पहले जन्मदिन इन्हां दी रहनुमाई च मनाया गया पहला जन्मदिन, तो उस जन्मदिन से इन्हां नूं कोहिनूर हीरा पहनने नूं दिता गया, लै भी थोड़ा वा ये तुहाडा वा, इन्हां ने चाल चली तो बच्चा कहिंदा नहीं ये मेरा नहीं ये तुहाडा ही आ, मैं तुहानूं गिफ्ट दे दित्ता है। अच्छा उहनूं इन्ना भाव मानसिक तौर पर मैंटली उसनूं इस तरह का बना दिता कि जदों जिवें कि आपां अपने बच्चों का सिख धर्म नाल मनाउने आ जन्म बर्थडे, आपां घरे महाराज प्रकाश करा के जन्मदिन मनाउने आ, इन्हां दा ईसाई धर्म मुताबक बर्थडे मनाया जांदा हाल हाल बिल्कुल, इन्हां नूं उसे तरह ही ढाल दिता गया ईसाई धर्म मुताबक। बिल्कुल दर्शकों देखो तुम सोचने वाली गल्लां ने इधर
जी आ महाराजा दलीप सिंह जी का, ये महाराज दलीप सिंह का बस्ट अद्धा बुत जिहड़ा उन्हां दी शख्सियत नूं बयान करता। साड़ी भी सारयां दी परसनैलिटी शो हुंदी आ, इन्हां दी परसनैलिटी हुंदी सी जिहड़ी भी इन्हां ने दस्तार सजाई आ, साइड ते झालर जरूर लटकदी हुंदी सी जिस तरह तुसीं देख रहे हो जी। इह कार सी इह ओरिजिनल दी जमा खूब हो ना, इदां टौर हुंदी सी साड़ी दुनिया उत्ते तक हुंदी सी साड़ी बादशाहत दी। गल यह कि कई बार जो राज उखड़ते हैं तो उदो बहुत सारिया जो साढ़े अंग संघ रहने वाले गदारियां करते तो हाल आ हों, ये सानू सिखाता भी अज भी आप कि चेतर रहना। दूसरे जी भी जी असी 50 सीधी लाया करते हैं, ये हमेशा तिरछी टेढ़ी लाया करते जी, इन्हों की परसनैलिटी होर भी निखारती बिल्कुल सर जी। ये है जी महाराजा दलीप सिंह की आम दस्तार, इंग्लैंड साडे कोले 90% कॉपी जिहड़ी तुसी तस्वीरां दे विच भी देख सकते जी, इधर देख रहे हैं जी। बाकी इस तस्वीर दे विच असी देख रहे हैं कि महाराजा दलीप सिंह जी नूं हाथी ते बिठाया, अगे पिछे अंग्रेजां दा टोला काफला लैके आ रहा इन्हों, जिदा अंग्रेजा की प्लैनिंग से इन्हों देश चो बहर क्डना से, देश निकाला जिन्होंने कहने जी। इसनों असी ना दिता गया परिवर्तन की यात्रा, लाहौर तो फतेहगढ़, फतेहगढ़ तो इंग्लैंड, भी कि इन्हों का रूट बनया। महाराज दलीप सिंह जी ने 21 दसंबर 1849 ईस्वी में काफिला इन्हों इस तरह लाहौर तो लैके तुरया जी। प्लैनिंग के मुताबिक लाहौर, काना, काछा, ललियाणी, बाघा पुराना, फिरोजपुर, मुदकी, बदनी, लोपो, मल्ला, डल्ला, रसूलपुर, लम्मे जटपुरे होंदे हुए इस जगह पर जिथे अज असी खड़े हैं 31 दसंबर 1849 ईस्वी की रात 31 दसंबर 1849 इतने महाराज दलीप सिंह एक रात स्टे कराई गई। स्थान है जिथे रात कटी सी, आ गई साडे राजे ने, साडी कौम दे वारस ने। इत्थे इन्होंने लॉर्ड हैनरी लॉरेंस अते होर अंग्रेज उच्च अधिकारियों का नवा साल भी मनाया जी। अगली सवेर इन्हों रायकोट, मलेरकोटला, नाभा, पटियाला, अंबाला, मेठ होंदे हुए फतेहगढ़ यूपी के लैके गए, उत्तर प्रदेश के एक फतेहगढ़, उत्थे इन्हों 3 से 4 साल के समय दरमियान रख्या गया। 3 से 4 साल उत्थे स्टे की गई, उत्थे एक किला बनया हुआ उसनों फतेहगढ़ पार्क का नाम दिता गया। कि हजे हुण उत्थे हैगा कुछ? है भी है, किला है वो जी बिल्कुल, उत्थे रखिया गया 3 से 4 साल समय दरमियान। 1853 दे विच सब तो पहला महाराज दलीप सिंह दे केस कतल करके इन्हां नूं ईसाई धर्म तब्दील करवाया गया जी, जो कि बड़ी ही दुखदायक घटना हो कि साडी सिक्खी की पहचान ही खराब जिहड़ी है खत्म कर दित्ती इन्हां ने जी। 1853 ईस्वी च इन्हां दे केस कतल करके इन्हां नूं ईसाई धर्म तब्दील करवा दिता। अंग्रेजां नूं विश्वास हो गया कि हुण इह साडा किते नहीं जा सकदा, साडा हो गया हुण इह। फिर इन्हां नूं 1854 च कलकत्ते तों इंग्लैंड लई समुंदरी बंदरगाह ते समुंदरी बेड़िया राहीं रवाना कर दिता गया। ये इन्हां दी परिवर्तन की यात्रा, लाहौर तो फतेहगढ़, फतेहगढ़ तो इंग्लैंड, इंग्लैंड दो भागां दे विच इह हुई बिल्कुल जी। ते अग्गे इस तों अग्गे महाराज दलीप सिंह दा कॉस्ट्यूम पहरावा, ये अंग्रेजां दा नहीं लगता जिवें अंग्रेजां दा हुंदा? नहीं, लोकी नहीं, अंग्रेजा वाली नहीं लगती थोड़ी जी। अच्छा, ए लगती राजा महाराजा वाली है, जो पाया हुंदा उदो वो जिदा तस्वीर के विच देखो जी बिल्कुल राजा महाराजा वाला जी। ठीक है, और लोग इस तरह लगती है कि है ना ये डिजाइनिंग थोड़ा देख के लग गया हो भी वाला अंग्रेजा वाला, जां लौंग कोट करके लग देख के ना। तो बस बाकी गल करते हैं, राजे महाराजा शौक हुंदा सी गहने पाउण दा जी। ये इन्हां दे ऑर्नामेंट्स जिहदी असीं 90% कॉपी कीती तुसीं तस्वीरां दे विच भी देख सकदे हो जी। ते इत्थे भी लॉकेट दे विच ये पहन के रखदे हुंदे सी हमेशा, ते फोटो महाराणी विक्टोरिया दी इत्थे भी फोटो, इत्थे बिल्कुल उही लॉकेट आ जिहड़ा मैं तुहानूं पहलां आपां जानकारी दित्ती, उही लॉकेट चलदा आ रिहा। ते आ बांह दे उत्ते भी उही बिल्कुल, ये जिहड़े ही डॉल बाजूबंद जिहड़े कहिंदे इन्हां नूं बन्नण नूं, उह है जी, उह सी नाल बन्निया उवें बिल्कुल ठीक है जी। तो इधर से महाराज दलीप सिंह का बचपन का जीवन, अगे गल करते हैं असी इंग्लैंड का जीवन, लाइफ इन इंग्लैंड दे विच किस तरह बसर किया, आओ मेरे नाल इधर नाल दे कमरे दे विच। उधर असी साझा किया महाराज दलीप सिंह का बचपन का जीवन, इधर है महाराज दलीप सिंह का इंग्लैंड का जीवन, लाइफ इन इंग्लैंड दे विच उन्होंने किद्दां बसर किया, कित्थे रहे, कित्थे गए। उस तो पहला थोड़ा जिहा इतिहास असी कोहिनूर का जाना जी। ये कोहिनूर पुराना कोहिनूर आ, ओल्ड, ये अज का वर्तमान समय का प्रेजेंट कोहिनूर इदा का जी।
सब तो पहला 13वीं सदी दे विच महाराष्ट्र दे विच कुलारना दी खान आ जिथों प्राप्त होया सी जिस दिन यह मिलिया 793 कैरेट का सी जी जिसनों यह मिलिया इसका असली मालिक सी कैकतिया वंश कैकतिया वंश जिदा बैक के वंश चल रहे लोधी वंश तुगलक वंश मौर्य वंश इन्हों का एक वंश होया कैकतिया वंश उन्होंने मिलिया उस तो बाद दिल्ली सल्तनत बादशाह खिलजियां लोधियां के हत्थों में हों मुगल बादशाह बाबर तक पहुंचा है जी बाबर तो बहादुर शाह ने लुटिया बहादुर शाह ने बहादुर शाह दो होए ने एक बहादुर शाह जफर होया एक बहादुर शाह होर होया उस बहादुर शाह को जफर को बहादुर शाह ने लुटिया बहादुर शाह तो फिर नादर शाह ने लुटिया जो नादर शाह ने इस पहली बारी देखा अपनी तली ते टकाया तो उसने अफगानी भाषा के कहा कि वाह बादशाह शाह सुजा वो भी दसदा सर अगे वह अगे आ जो नादर शाह ने इस तली ते टकाया तो उसने अफगानी भाषा च कहा वाहया ते कोहनूर वाहया ते कोहनूर इनू पंजाबी दे विच कहिंदे ने रोशनी दा पर्वत अंग्रेजी च कहिंदे ने माउंटेन ऑफ लाइट्स संस्कृत दे विच इसनू समंतिका कहिंदे ने समंतिका ठीक है नादर शाह ने अपने बेटे तैमूर नू तोहफे दे तौर च दित्ता सी तैमूर ने अगे जिस दी हुण तुसीं गल करदे सी बादशाह शाह सुजा दुरानी एक काबुल दा बादशाह बनिया सी तैमूर दा बेटा उसनू तोहफे दे तौर च दित्ता 1813 ईस्वी महाराजा रणजीत सिंह ने बादशाह शाह सुजा दुरानी के परिवार को लाहौर च शरण दित्ती सी पनाह दित्ती सी जिसके बदले में एक कोहिनूर हीरा महाराजा रणजीत सिंह को पहुंचे जी बिल्कुल शाह सुजा दी कहिंदे वी घर वाली ने दित्ता सी वफा बेगम सी उहदा नाम जी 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 और ये भी अद्धे घंटे का सारा इतिहास है मेरे को भी किदा कितने पहुंचा वो लम्मा चले जाता मैं इतने दस दिना उन्होंने भी इस तरीके ने दिता शर्म दे के उन्होंने पनाह दे के उन्होंने उस तो बाद 1850 इंग्लैंड की मलिका महाराणी विक्टोरिया को भेजा गया कोहिनूर हीरा जिदा मैं तुम्हें दस्या लैके जाने वाला से लॉर्ड डलहौजी लॉर्ड डलहौजी ने एक लैदर की बेल्ट बनवाई और पवा के लैके गया क्योंकि जे अपने सिखा पता लग जाता तो उन्होंने फिर विद्रोह करके इन रखना से इतने इसलिए जिन्ना भी काम होया गुप्त डरदे डरदे होया सिख फौज तो हर एक काम साढ़े महाराजा दलीप सिंह जी ने भी बाहर लैके गए वह भी गुप्त रस्तिया नहीं बिना दसे किसी को भेज दिते उस तो बाद 1851 ईस्वी के महाराणी विक्टोरिया ने क्रिस्टल पैलेस हाइड पार्क लंडन के क्रिस्टल पैलेस हाइड पार्क लंडन के एक एग्जीबिशन लगवाई सी जिथे वर्ल्ड दी नायाब चीज़ा रखी गई उत्थे कोहिनूर नू भी रखा गया ये उस टाइम की तस्वीर का जिहड़ा तस्वीर आ जी चित्र आ भी उस टाइम जिहड़ी लगी हुई आ क्रिस्टल पैलेस दे विच एग्जीबिशन 1851 दे विच जिदा कि यह तीन कुर्सियां लाइया आ दो कुर्सियां लाइया महाराणी विक्टोरिया लैजावैथ आ बचाले कोहिनूर रखा है जी बिल्कुल जी 1852 ईस्वी विच इस सिरे दे दो टुकड़े करवाए गए टुकड़े करवाउण वाला सी प्रिंस एलबर्ट महाराणी विक्टोरिया का पति उसने इस सिरे नूं दो टुकड़ियां च कराउण लई नीदरलैंड तो एक विशेष कारीगर मंगवाया सी जिसका नाम सी मिस्टर कैंटर जी मिस्टर कैंटर नूं इह हीरा कट्टण लई 38 दिन लग गए सी 38वें दिन उह तो जदों हीरा कट्टिया गया उस तो गलत कट्टिया गया जिसके बदले में उसे भारी मात्रा में जुर्माना कर दिता गया इसके दो टुकड़े हुए एक टुकड़ा महाराणी विक्टोरिया के ताज के अज भी लग्या होया ऑन द टॉप ऑफ द क्राउन बिल्कुल उपर जी बिल्कुल टॉप ते लग्या जी अज भी कोई खास ओकेजन हुंदा तो पहनते हैं कोई पार्लीमेंट जाना जां किते जाना वो पहनते हैं इस नूं दूसरे हीरे दूसरे पार्ट की गल करते हैं असीं इस हीरे की चमक नूं वधाउण लई इसनूं रीकट करते आ रहे हैं दूसरे पार्ट जी एक पार्ट तो लग्या ही होया उदां ही क्राउन च दूसरा ये हीरा हुण भी लगभग 106 कैरेट दे ते एडा कि हीरा रह गया है 30 तो 40 ग्राम का सैकंड पार्ट हुण पिया कित्थे आ इह है कित्थे आ इह लंडन दे विच एक टावर टावर ऑफ लंडन दे विच एक ज्यूल हाउस बनया है जी ज्यूल हाउस की आ जिथे राजा महाराजा की ओरिजिनल असली गहने पए ने उत्थे इह 30 तो 40 ग्राम का अज भी पिया वा अज भी तुसीं जाके उत्थे देख सकते हो दिखाया जाता वा जी अज भी लगभग 106 कैरेट दे आ ते इस हीरे ते साडे भारत की 35% इकोनमी डिपेंड करती है जी साडे भारत की डिपेंड करती है 35% इकोनमी अगर यह हीरा साढ़े भारत के कल आ जाता तो हिसाब ना साढ़े रुपये का रेट अप हो जाना जी बिल्कुल पैदा ही रोह पैदा वा बिल्कुल सर क्योंकि यह वर्ल्ड का नायाब हीरा होने का खिताब दिता गया किसी ना बंदे ने सवाल किया कीमत की कीमत
इस दी कीमत तक कोई ने लाई नहीं हले तक। कहंदे वीर की थे कि जुत्ती जुत्ती वह जुत्ती वह नहीं सी क्योंकि महाराजा रणजीत सिंह ने बादशाह शाह शुजा दुरानी नू एक सवाल किया कि कहंदा तू हीरा मैनू दे चाहे ना दे पहला मैनू यह दस भी इहदी कीमत किन्नी आ। वह हसया उच्ची उच्ची हस के कहंदा भी इहदी कीमत आ जुत्ती के उहदे बर्डिंग आ उहदी ठीक आ कि मेरा मैं पिछों लिया जुत्तियां ना मेथों जिन्हों मैं लिया उहने किसे ना लिया जुत्तियां ना हुण तुसीं मेथों लिया जुत्तियां ना भी इहदी कीमत जुत्तियां ना भाव ती तगड़ी आ लै जो पाप पर फिर भी मुलंकन करता नहीं हर मुलंकन करता नहीं इस दा मुल लाया इस दा इस दी कीमत लाई कि बिशप दे समुचे बिशप सारे बिशप नू सारी कायनात नू जे ढाई दिन दी रशद ढाई दिन दा भोजन खवाना होवे उहदे बराबर रेट आ जी बहुत अरबां खरबां जे आपां आपां इस जिहड़ा कैलकुलेशन नहीं कर सकदे जीरोआं मुक जाणगीआं पाप के दुनिया दा बहुमुल्ला कीमती हीरा वा गल करिए ये आओ बाजूबंद जिहड़ा महाराजा रणजीत सिंह अपने सज्जे डौले ते बन्निया करदे सी ये पिक बचकार कोहेनूर हीरा बाकी दो बेशकीमती हीरियां दे नाल ये है जी महाराजा रणजीत सिंह दे कोहेनूर दा छोटा जिहा इतिहास। गल करदे इधर तुसीं गल कीती सी कि महाराजा रणजीत सिंह दे समय च सोने ते चांदी दीआं मोहरां चलदीआं हुंदीआं सी जी इन्हां नूं नानक शाही ते गोबिंद शाही सिक्के कहा गया जी। एक्चुअली ये नमूने ने सर ये छोटे छोटे हुंदे आ एडा एडा इस तों वड्डा नहीं हुंदा ये नमूने दे तौर ते रख्या गया इहदे विच दिखाया गया कि इहदे ते भाषा लिखी है ये फारसी भाषा लिखी गई आ अरबी अते उर्दू दो भाषावां नूं मिलके एक भाषा बनी है फारसी भाषा इत्थे लिखिया कि देख ते गो फतेह नुसरत बदरंग जाफत अज गुरु नानक गुरु गोबिंद सिंह जी। दूसरी साइड ते लिखिया सल्तनत श्री गुरु नानक देव जी श्री अमृतसर साहिब ते लाहौर दे विच केवल दो टकसालां सी जिथे सिक्के बनाए जांदे सी जी। ये है जी साढ़े वालों एक छोटी जी कोशिश के साड़ी आने वाली पीढ़ी नूं पता लग सके कि महाराजा रणजीत सिंह दा कोहेनूर हीरा किदां दा सी ये असी उस हीरे की 90% कॉपी की जिदा कि असी तुहानूं तस्वीर दे विच पहले ही दिखा चुके हां कि विचकार कोहेनूर हीरा बाकी दो बेशकीमती हीरियां दे नाल जी। हाँ जी हाँ जी बहुत नायाब कोशिश आ तुहाडी जिहड़ी किन्ने आ जांदे लोग इत्थे देखण नूं नहीं विजिटिंग हुण ज़्यादा हो रही आ ज्यों ज्यों पता लगता पब्लिसिटी घट होण दे कारण जिहड़ा वा उह थोड़ा फर्क पैंदा पब्लिसिटी दा तुहानूं पता हुण तुहाडे नाल पब्लिसिटी हो जू साडी बहुत फर्क पिया अगे ना सिमनजोत मक्कड़ जी वीर जी इत्थों करके गए सी कवरिंग उहदे नाल वी बहुत फर्क पिया सी। गल करदे इस सिंबल एम्बलम दी इह एम्बलम शेर दा निशान महाराजा रणजीत सिंह नूं शेरे पंजाब की उपाधि दी गई सी क्योंकि उन्होंने अपनी शेर जिनी ताकत दे बदौलत अपना साम्राज काबुल तों लैके कंधार तक खड़ा कीता सी इसलिए एक शेर का निशान उन्होंने तलवार से बनया है वा वो असी 90% कॉपी की है जी। बिल्कुल गल करते हैं महाराज दलीप सिंह का इंग्लैंड का दरबार दरबार का मतलब यह नहीं कि जिदा लाहौर के दरबार लगता सी दरबार का इनू ना दिता गया क्योंकि जी तुम ये चेयर देख रहे हो आप उस चेयर की 90% कॉपी की है जिसते बैठ के महाराज दलीप सिंह महाराजा दलीप सिंह जिहड़े अरेस्टोक्रेट पीपल होए ने रहीस लोग होए ने इंग्लैंड दे विच उन्हां दे विच नंबर वन ते सी ये चेयर उन्हां दी उत्थे पई आ ते इन्हां दे परिवार नाल इन्हां दीआं तस्वीरां वी वेखण नूं मिलदीआं आपां उहदी 90% कॉपी कीती आ जी। पिछे जिहड़ी तुसीं तस्वीर देख रहे हो इहदा नाम अलवैडन हॉल आ जी ये अलवैडन हॉल जिहड़ा महाराणा महाराजा दलीप सिंह ने महाराणी विक्टोरिया तों 17,000 किले जिहड़े जी उह लए सीगे उहदे च अलवैडन स्टेट बनाई सी उहदे च तीन चीज़ां ही ने 17,000 किलिआं च एक महाराजा दलीप सिंह का एलवैडन हॉल दूसरा महाराजा दलीप सिंह के लिए चर्च बनी हुई सी तीसरा शिकारगाह ये तीन चीज़ा 17,000 किलिया बनिया हुई ने ये अज भी ने अज भी इस म्यूजियम के रूप से दिखाया जाता अज जी क्योंकि ये अंदर महाराजा रणजीत सिंह के पूर्ण वंश दियाँ असली तस्वीर लगिया हुई जो ओरिजिनल तस्वीर वो ये वंश दियाँ महाराजा रणजीत सिंह तो लैके उन्होंने लास्ट पोते तक जी आओ जी ये है जी इनू असी ना दिता गया एक जज्बाती पुनर मिलन एन इमोशनल जी यूनियन जिदे विच की आ कि माँ ते पुत एक दूसरे नू 13.5 साल बाद मिले सी महाराणी जिंद कौर कठमंडू नेपाल दे विच बहुत ज़्यादा बीमार इन्ने बीमार के आखिरी सहां तक लगदे सी आ गए ने ते अखां दी जोत पहले ही रो रो के जा चुकी सी अखों बिहोणे सी अखों दिखाई नहीं सी दिंदा
पुत्र नूं पता लग्गिया कि मेरी माँ बीमार आ, मैं उन्हूं मिलन जाना, उन्हूं देखण जाना। उदों ही सरकार नूं अपील की कि मेरी माँ बीमार आ, मैं जाना चाहुंदा। अंग्रेजी सरकार ने पहला इन्हां दीआं हर अपील नूं इग्नोर कर दिता गया। फिर जदों इन्हां ने एक एप्लीकेशन दे के रैट लाई गई तां उन्हां ने इजाजत किस तरह दित्ती, उन्हां ने उस एप्लीकेशन दे जवाब च इन्हां तों एप्लीकेशन लई कि तैनूं असीं पंजाब जाण दी इजाजत नहीं दे सकदे। मां ते पुत दा 13.5 साल बाद कलकत्ते दे इस स्पेंसिज होटल दे विच 1861 ईस्वी की गल कर रहा मैं, अज पता नहीं की हो सकता उत्थे आ उस टाइम एक कलकत्ते दे विच स्पेंसिज होटल सी। इत्थे मां ते पुत दा मिलाप करवाया जा रहा। मां दे कमरे च जदों बच्चे नूं भेजा गया, मां नूं कहा गया तेरा राजकुमार आ गया, तेरा दलीप सिंह आ गया। अखां दी जोत ना होण कारण कंठ तों हथ फेरदी फिरदी जदों सिर ते लैके गई बच्चे नूं जोर नाल धक्का मारिया, उच्ची उच्ची रोण लग पई, दहत्तड़े मार के रोंदी, परमात्मा नूं कोसदी, लानतां दिंदी कि हे परमात्मा तूं मेरा राज भी खोलिया, मेरा भाग भी खोलिया जी, तू मेरे सिर दा साईं भी खोलिया, तू मैनूं दर दर दीआं टक्करां लई मजबूर कर दिता, इत्थों तक कि तू मेरा कोहिनूर हीरा भी खो के लै गया, मैं तैनूं अज तक कदी सी नहीं कीती, पर अज मैं तैनूं लानतां दिंदी हां, अज मैं तैनूं कोसदी हां जदों तू मेरे बच्चे तों साडी सिक्खी भी खो के लै गया जी। इन्नी गल सुणदे बच्चा मां दे चरणां च ढह पिया, लगातार रोंदा रोंदा मां नूं विश्वास दिवाउंदा कि तेरा ही पुत्तर आ, मां मां मैं तेरा राज नहीं मोड़ सकदा, तेरा भाग नहीं मोड़ सकदा, तेरे सिर दा साईं नहीं मोड़ सकदा, तेरियां दर दर दीआं ठोकरां दा मेरे कोल कोई मुल नहीं, तेरा कोहे नूर हीरा भी वापस नहीं कर सकदा, पर हाँ अज मैं तेरे चरणा की कसम खा के कहना मैं तेरी सिक्खी, मैं तेरा धर्म मुड़ वापस लियावांगा। 1884 च इन्हां ने अंग्रेजां नाल विद्रोह किया, 1886 च पौल खंडे की ताल प्राप्त करके द्वारा सिंह सजे सी, इंग्लैंड अमृत छकिया जी इन्हां ने जी। उहदा कारण जदों 1883 च इन्हां नूं इन्हां दा एक मसेरा भरा होया ठाकुर सिंह संधा वालिया जी, उह ते एक हैड ग्रंथी होया ज्ञानी भाई प्रताप सिंह, इन्हां दा एक डेलीगेट जत्था इंग्लैंड गया सी, उत्थे जा के इन्हां नूं इन्हां ने महाराज दलीप सिंह नूं उन्हां दे अतीत बारे दस्सिया वी तूं इह चीज़ आ, तू कित्थे रुलिया फिरदा। उन्हां दा फिर रुझान वध गया कि मैं अपने जद्दी वतन वापस परतना, खून वाला खादा जद्दी वतन वापस परतना, तो उन्होंने अंग्रेजा जिहड़ा भी अपना समान सी नीलाम करना शुरू कर दिता। अंग्रेजा ने जदों इस चीज़ की भिणक पई तो उन्होंने कहा भी ये तो बेच के सारा कुछ होता, मतलब कि सी जिन्ना धन हो कट्ठा करके मैं उत्थे लैके जावांगा तो उत्थे राजे कट्ठे करके असी लड़ांगे तो साडे देश नूं अंग्रेजा तो आजाद करवावांगे, बादशाहत कह ठीक है जी। इन्हां ने फिर की किया जदों अंग्रेजा नूं ये उत्थों इंग्लैंड तो भज ले जी, बिना दसे बिना अंग्रेजा नूं इनफॉर्म किए भजे, तो इन्हां नूं ईडन अदन दे विच गिरफ़्तार कर लिया गया जी। उत्थे जदों गिरफ़्तार किया तो इन्हां नूं एक कस्टडी च रख्या, जिहड़े कस्टडी च सिपाही लाए वह पूर्ण रूप च सिख सी, सिंह सी, गुरु के सिंह सी, उन्होंने पौल खंडे की धार प्राप्त की हुई सी जी। उन्होंने की किया उन्होंने, फिर इन्होंने 1886 च पौल खंडे की धार प्राप्त करके सिंह सजे सी जी। उस तो बाद जी माता नूं मिलिया, माता नूं यकीन दवाया कि मैं ही तेरा पुत्र हाँ, मैं तेरा राज नहीं मोड़ सकता, तेरा भाग नहीं मोड़ सकता, तेरे सिर का साई नहीं मोड़ सकता, तेरिया दर दर दिया ठोकरों का मेरे कोई मुल नहीं, इतों तक कि मैं तेरा कोहिनूर हीरा भी नहीं मोड़ सकता, पर हाँ अज मैं तेरा चरणा की कसम खा के कहना मैं तेरी सिक्खी मुड़ वापस लियावांगा। जिदा मैं तुहानूं दस्सिया 1886 च इन्हां ने पौल खंडे की धार प्राप्त की। उस तो बाद माँ ने चक के पुत्र नूं सीने नाल लाया, नाले आप ठर गई, नाले बच्चे नूं ठारिया, क्योंकि 13.5 साल बाद जो मिली सी, 13.5 साल बाद मुलाकात, बिल्कुल जी, उदू पहला अंग्रेजा नूं मिल नहीं दिता सी जी। उस तो बाद माता ने अपने नाल ही लै गया है इंग्लैंड लै गया अपने नाल साउथ कैनसिंगटन दे विच, उत्थे महाराणी जिंद कौर नूं 2 साल रखिया गया। अच्छा जी, 2 साल उत्थे रहे। 1863 ईस्वी च 1863 दे विच महाराणी जिंद कौर अपनी जिंदगी दे आखिरी श्वास पूरे करते हैं, श्वास पूरे करते पुत्र नूं की कहिंदे ने, एक पुत्रा मैं इस जहान तो जान लगी हाँ जी, मैं इस जहान नूं अलविदा कहन लगी हाँ, मेरी आखिरी तमन्ना है कि जदों मैं इस जहान तो जावां मेरी अखां दीआं पलकां ये अखां दे बूहे बंद ना करी जी, क्योंकि इन्हां दे विच आए 2 आखिरी हंझू मैं अपने पति महाराजा रणजीत सिंह की समाध जो कि लाहौर विखे बनी हुई आ उत्थे भेंट करना चाहुंदी हाँ, देखी कितने मेरे 2 आखिरी हंझू इन्हें गोरियां की धरती से रुलन ना दई जी। इन्नी गल कहते हुए अपनी जिंदगी के आखिरी श्वास पूरे करते हैं। अगे टैलीग्राफ भेजे जाते होंगे जी, डॉक्टर लॉगन जिहड़ा इन्हां दा केयरटेकर होया उन्होंने ये अपनी हैंडराइटिंग दे विच इन्हां ने टैलीग्राफ भेजा, दलीप सिंह दी हैंडराइटिंग बिल्कुल बहुत चंगी इंग्लिश लिखी हुई बिल्कुल जी जी। तो जदों
इन्हों अंग्रेजों को कहा गया, उन्होंने अपील की कि मेरी माता की डैथ हो गई, मैं लै जाना चाहना। अंग्रेजी सरकार ने इन्हों की कोई अपील दी नहीं सी। फिर इन्होंने की किया, लंडन के कैंसन ग्रीन शमशान घाट बनया, उत्थे महाराणी जिंद कौर का देह संस्कार किया गया। उत्थे इन्हों अस्थियां एक साल पईयां रहीं, क्योंकि इन्हों इधर लैके आने इन्हों कोर्ट कचहरी होना पाया। अंग्रेजी सरकार ने इन्होंने की किया, जफा लाया, फिर पंजाबी च कही उत्थे कोर्ट कचहरी होए। कोर्ट कचहरी तो बाद फिर इन्हों की किया गया, इन्हों इजाजत मिली कि तैनू पंजाब आने की इजाजत नहीं दे सकते। असी अपनी माता दी अस्थियां लैके गोदावरी नदी नदी के कंडे नासिक बॉम्बे उत्थे जल प्रवाह करन आए, जिथे अज भी महाराणी जिंद कौर की समाधि बनी हुई है, जिथे हर कोई जाके नतमस्तक हुंदा, शरदा के फुल भेंट करता। यह माँ ते पुत दा 13.5 साल बाद पुनर जजवाती मिलन जी। इधर एक परी कथा व्या, हाँ जी, एदे विच की आ कि भारत तो वापसी समय महाराज दलीप सिंह मिसर च रुके, पहला भी आने लगे मिसर च रुके सी, देखिया कि इन्हों का नाम बंबा मुलर, मिसर के रहने वाले सी। बंबा मुलर 15 साल की लड़की सी, अरबी भाषा बोलती सी। इन्हों के पिता जी लुडविग मूलर जर्मन के बहुत तकड़े व्यापारी होए जी। ये स्कूल दे विच प्रे कर रहे, इन्होंने देखा तो गलबात, तीन लैंग्वेज ये जानते सी, तीन ही ये जानते सी, पर आपसी कन्वरसेशन सी, जिहड़ी आपसी कन्वरसेशन लई, आपसी गलबात लई इन्होंने एक स्कूल की प्रिंसीपल पाई हुई सी। ठीक है जी, इन्होंने उन्होंने दस्या कि मैं महाराजा वहाँ, इदा करके मैनू ये लड़की पसंद आ, मैं इन्हों मैरिज करवानी चाहना जी। महाराज दलीप सिंह अंग्रेजा ने होर भी लड़कियां बहुत पेश कीतियां सी शादी लई, पर इन्होंने अपनी शादी लई लड़की की चोण आप की सी, क्योंकि इन्हों पता सी कि मेरा आने वाला समा बड़ा मुश्किल पर है, बड़ा दुखदायक आ। सो इन्होंने इजाजत लई, इन्हों इजाजत मिली, तो 9 जून 1864 जी 9 जून 1864 महाराज दलीप सिंह की मैरिज होई इजिप्त की राजधानी कैरो, कैरो अलैगजेंड्रिया मिसर के इस रूप दे विच इन्हां दी मैरिज हुई सी, जिस तरह तुसी देख रहे हो शाही अंदाज दे विच जी। बिल्कुल, इन्हां दी कुखों 6 बच्चे हुए सी, 3 बेटियां 3 बेटे, जिन्हां दा वर्णन असी इस कमरे दे विच अगले दे कमरे दे विच करांगे। बाकी गल करदे आ इस दी जी, ये जिहड़ा तुसी देख रहे हो ये महाराज दलीप सिंह दा वेडिंग सीन आ ब्याह दे समय दा जी। ये लंडन दे म्यूजियम दे विच इसे तरह लग्या है, जिहदी असी कापी कीता 90% जी। ठीक है जी, इह आप सानू मटीरियल नहीं पता भी उत्थे की मटीरियल है, असी उहदी सिर्फ 90% कापी करता दी है जी। ठीक है जी, आओ जी उधर आपां गल करिए इन्हां दे परिवार दीआं, इन्हां दा आखिरी जीवन जी। इधर है जी इन्हां दा परिवार ते आखिरी जीवन, जिहदे विच कहिंदे हो फैमिली एंड दी लास्ट डेज, जिहदे विच सब तो वड्डा बेटा शहजादा विक्टर, इहदे बारे कदे सुणिया नहीं असी सर। इदां वा कि इतिहास तो सानू बहुत दूर रखिया गया, ठीक है ना, इन्हों का तो पता ही नहीं सानू, मैं माफ़ी चाहना भी महाराज दलीप सिंह का नहीं पता लोगों को। बिल्कुल सही गल, सही गल, तो क्योंकि इतिहास है ही नहीं कितने, हिस्टरी पढ़ लो, हिस्टरी के बिच भी नहीं कितने है जी। पर जो असी जाने ना अगे जा किताबा पढ़ते हैं असी, वो तो सानू मिलता गयान के किमें पीटर बांस की बुक लिखी हुई आ जी, पीटर बांस की, वो मैं तुम्हें बाद चो दसांगा, पहला इन दे बारे गल करिए। शहजादा विक्टर ये रॉयल आर्मी के कप्तान रहा, ईटन कैम्ब्रिज के यूनीवर्सिटी के पढ़िया है जी, बहुत ही इंटैलीजेंट सी, बहुत वधिया एनी कमेंट्री उन्होंने मैरिज करवाई सी, एनी कमेंट्री ना की औरत हुई एक, और दोनों का दूसरे पहले विश्व युद्ध तो बाद इन्हों का देहांत हो गया, इन्हों के कोई औलाद नहीं सी जी। सब तो छोटा बेटा इन्हों का राजकुमार एलवर्ट एडवर्ड अलैगजेंडर एस दा जी, इस बच्चे ने अपनी परवरिश आप की है जी, बहुत ही इंटैलीजेंट सी, चाहे क्लासिक होवे, लैटिन भाषा होवे, हिस्ट्री होवे, मॉडर्न एजुकेशन, हर एक चीज़ नंबर वन पर सी जी। 13 साल की उम्र से ही नमूनिया ने डैथ हो गई सी जी। 22 अक्टूबर 1893 ईस्वी को 55 साल की एज भुगत के महाराजा दलीप सिंह पैरिस के विच एक ग्रैंड होटल बनया जिथे इन्हां दी डैथ हो जाती है जी। मौत का कारण पैरालाइज अटैक अधरंग, क्योंकि आखिरी समय पैरिस चले गए सी, पहला उतों ईडन च गिरफ्तार किए, उदू वापस लियांदे, उदू बाद भज के फिर पैरिस चले गए जी। ठीक है जी, पैरिस गए, उत्थे इन्हां नूं पैरालाइज अटैक हो गया जी।
उस तो बाद 22 अक्टूबर 1893 इन्हों की 55 साल की एज भुगत के डैथ होगी। उत्थों इन्हों की डैड बॉडी मृतक दे जिहड़ा आपां अलवैटन हॉल देखिया उत्थे लिया के बिल्कुल इस तरह इन्हों दफनाया गया, इन्हों की ग्रेव बनी हुई है। क्योंकि मरण तो कुछ समय पहला इन्हों के अंग्रेजी साम्राज्य ते महाराणी विक्टोरिया नाल रिलेशन वधिया बने सी, जिस करके इन्हों ईसाई धर्म का दफाया दफनाया गया जी। यह दूसरा बेटा है जी फ्रैडरिक फ्रैडी, फौजी रिसालियां दे विच मेजर की पदवी ते एम ए इतिहास की हिस्टरी की कीती सी, राइटिंग पेंटिंग ते राइडिंग का बहुत शौक सी जी। इसने अपने मार पिता जी लई 19वीं सदी दे विच यह हैगा वा ब्लो नॉटन दे विच महल तैयार करवाया सी, जिते लिखवाया सी सांबले राजकुमार का महल जी, ब्लैक प्रिंस महल, ब्लैक प्रिंस जी, जिदे विच की आ क्योंकि स्कॉटलैंड दे विच एक परशियर नां दा कंट्री आ स्कॉटलैंड दे विच, जिथे अज भी महाराजा दलीप सिंह जी नूं सांबले राजकुमार नाल जाणिया जांदा। बिल्कुल। दूजे नंबर ते इह आ जी थैटफोर्ड दे विच अज म्यूजियम ते लाइब्रेरी बनी हुई आ, बल्कि इहदा ओरिजिनल घर सी इह, इसने इहनूं डोनेट कर दित्ता सी, दान कर दित्ता सी, अज जिहड़ा इहदा इहदा कीमती समान आ उहदे विच दिखाया जांदा। इह जी हैगा उत्थे। हां जी बिल्कुल जी, ओरिजिनल इहदा समान उत्थे पिया वा दिखाया जांदा। 1926 च इहदा देहांत हो गया सी, इहदे वी कोई औलाद नहीं सी, कोई औलाद ना होने तक वह भी दस दें तो सारा एंड ते सारे बच्चों तो बाद से गल करिए जी। इन्हें यह महाराज दलीप सिंह की सब तो बड़ी बेटी राजकुमारी बांबा सोफिया जिंदा दलीप सिंह जी 1869 लंडन के विच इन्हों का जन्म होया सी। 1907 सब तो पहला इन्हों मौका मिलया भारत आने का जी, भारत जदों आए सब तो पहला है नासिक गए अपनी दादी जी महाराणी जिंद कौर की समाधि उन्हें शरदा के फुल भेंट किए जी। उस तो बाद इतने लाहौर आ गए जी, लाहौर का किला जिथे महाराजा रणजीत सिंह की समाधि बनी हुई है जी, इतने अपने दादा जी की समाधि ने शरदा का फुल भेंट किए। फिर उस तो बाद भारतीय सेना के लाहौर के कंडक्टर है डॉक्टर डेविड वॉटर सदरलैंड जी, डेविड वॉटर सदरलैंड के नाल इन्होंने मैरिज करवाई, उन्होंने कुछ समा पा के डैथ हो गई सी। इसकी सारे बच्चों तो लास्ट से डैथ हुई है, जिन्हें 8 बच्चे से महाराज दलीप सिंह के, 2 मैरिज से इन्होंने 8 बच्चों तो लास्ट से 1957 89 ईयर ओल्ड होकर पाप 99 साल की उम्र भोग के लाहौर के डैथ हुई, क्योंकि मर तो कुछ समा पहला लाहौर आ गए जी, आ गए बिल्कुल लाहौर आ गए, लाहौर आके रहन लग गए, इतों तक के लाहौर घर घर जाके इन्होंने दसिया कि मैं महाराजा रणजीत सिंह की पोती हाँ, पर इन्हों किसी ने पूछा नहीं, तो फिर इन्हों की डैथ होगी। अज लाहौर के एक बांबा कलैक्शन बनया है जी, जिथे इन्हों का कीमती समान अज भी पिया जी जी, ये भी बे औलाद सी। ये सानू प्रेरित करता यार साडे इतिहास वाले यार, कि असीं किस किस्म के बंदे सी, किवें साडे राजा ने ठोकरां खाधियां। गल करिए राजकुमारी कैथरीन हिलडा ते राजकुमारी सोफिया जिंदा अलैक्सड्रोना दलीप सिंह, ये महाराज दलीप सिंह दीआं दोनों बेटियां, इन्हां दे विच इन्हां नूं मौका मिलिया 1907 ते 1903 च भारत आउण दा यात्रा कीती करन दा, लाहौर डलहौजी शिमला श्री अमृतसर साहिब सारे किते इन्हां ने यात्रा कीती। ये भारत के जिन्हें भी सिख सिपाही होए महाराज रणजीत सिंह नाल मोढ़े नाल मोढ़ा ला के जुड़े लड़े सी लड़ाइया, उन्होंने परिवारों नूं मिलिया, ये संधा वालिया के परिवारों नूं मिलिया। होर इसने अंग्रेजी सरकार नूं कहा कि हुण तुसीं भारत नूं बहुत लुट लिया ते बहुत कुट लिया, कृपा करके इहनूं आजादी दे दो जी। अंग्रेज सरकार कहती तू विजिट करना आई है, विजिट कर नहीं असं तेन चाके सलाखा पिछे मारा, इन्नी ज्यादा ना खुश हुई, नाराज हुई, नाराज होकर चलेगी वापस दोनों जानिया। उधर जाके इन्होंने औरतें इकट्ठिया कीतियां, प्रोटेस्ट शुरू किया जिसनों असं अंदोलन कहने, उसनों इन्हें ना दिता सी अवर डे पंजाबी जिन्हों साडा दिवस कहने, तो जिन्होंने असं कहने वुमेंस डे, वुमेंस डे इन्होंने शुरू किया जी, पता ही नहीं किसी नहीं जी। बरतानिया दे विच सब तो पहला औरतां नूं वोट पाउण दा अधिकार इस लड़की ने दवाया राजकुमारी सोफिया जिंदा अलैक्सड्रोना ने जी, ते बरतानिया दे नाते एक स्टैंप जारी कर रही है जी। 71 साल की उम्र च इन्हां दा देहांत होया, 72 साल की उम्र च इन्हां दा देहांत होया, ये भी बे औलाद सी जी। गल करिए महाराजा दलीप सिंह की पहली धर्मपत्नी महाराणी बांबा मूलर दे अकाल चलाना कर जाण तो बाद उन्हां दी दूसरी सैकंड वाइफ दूसरी पत्नी महाराणी एडा डगलस बैदरल जी, दो पत्नियां सी बिल्कुल जी, सरी दे विच जन्म होया, इन्हां दा जन्म होया 1869 जी, लंडन दे होटल दे विच काम कराया करदे सी, 17 साल की उम्र सी जदों महाराज दलीप सिंह नाल भेंट होई जी, एक दूसरे नूं पसंद कीता, इन्हां ने मैरिज करवाई जी, इन्हां दे पहली बेटी हुई राजकुमारी पावलीन अलैक्सिना जी, इन्हां ने शादी कराई सी लैफ्टिनेंट जे एस ए टॉरी, दोनों का दूसरे विश्व युद्ध तो बाद देहांत हो गया सी, इन्हां दे भी कोई औलाद नहीं सी।
महाराज दलीप सिंह दे ब्याह तो एक साल बाद पेटी पैदा हुई राजकुमारी एडा आयरन हैरल बनायल सी इसदा। इस लड़की ने 1910 पैरिस दे विच फ्रांसीसी पियरी मैरी बिलामेंट दे नाल मैरिज करवाई सी। उन्हां दी भी कुछ समा पा के डैथ हो गई सी। इसदी 1926 च मोंटी कार्लो दे समुंदर होए ने उन्हां दे विचों लाश बरामद हुई सी क्योंकि इन्हें आत्म हत्या कर ली सी। इहदे भी कोई औलाद नहीं सी जी। ਇਹ ਹੈ ਜੀ ਲਾਸਟ ਹੇਅਰ ਅੰਤਿਮ ਵੰਸ਼ਜ। ਇਹਨੂੰ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕੁਰਸੀ ਨਾਮਾ ਕਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਜੀ। ਜੀ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਦੱਸਿਆ ਗਿਆ ਸਾਨੂੰ ਕਿ ਸਿੱਖ ਰਾਜ ਮਹਾਰਾਜਾ ਰਣਜੀਤ ਸਿੰਘ ਤੋਂ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ, ਅੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਵੰਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੀੜ੍ਹੀ ਦਰ ਪੀੜ੍ਹੀ ਚੱਲਿਆ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਆਖਰੀ ਧਰਮ ਪਤਨੀ ਮਹਾਰਾਣੀ ਜਿੰਦ ਕੌਰ ਜੀ, ਅੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਸਪੁੱਤਰ ਇੱਕੋ ਹੀ ਲਾਡਲਾ ਸਪੁੱਤਰ ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਅੱਗੇ ਇਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਦੋ ਧਰਮ ਪਤਨੀਆਂ, ਪਹਿਲੀ ਮਹਾਰਾਣੀ ਬਾਂਬਾ ਮੁੰਡਰ ਦੇ 6 ਬੱਚੇ, ਦੂਸਰੀ ਮਹਾਰਾਣੀ ਐਡਾ ਡਗਲਸ ਦੇ 2 ਬੇਟੀਆਂ। ਇਹ 8 ਦੇ 8 ਬੱਚੇ, ਕੋਈ 70 ਸਾਲ, ਕੋਈ 80 ਸਾਲ, ਕੋਈ 90 ਸਾਲ ਦਾ ਹੋ ਕੇ ਦੇਹਾਂਤ ਹੋਇਆ। ਇਹ ਟੋਟਲੀ ਬੇ ਔਲਾਦ ਸੀ ਜੀ ਜੀ, ਕਿਉਂਕਿ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਭੋਜਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਅਜਿਹਾ ਕੈਮੀਕਲ ਦਿੱਤਾ ਸੀ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਪਾਵਰ ਹੀ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤੀ। ਸਲੋ ਪੋਇਜ਼ਨ, ਸਲੋ ਫੂਡ ਪੋਇਜ਼ਨ ਮੰਨ ਲਓ ਤੁਸੀਂ, ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਸੈਕਸ਼ੂਅਲ ਪਾਵਰ ਖਤਮ ਕਰ ਦਿੱਤੀ ਤਾਂ ਜੋ ਇਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਚਾਹੇ ਉਹ ਲੜਕਾ ਚਾਹੇ ਲੜਕੀ ਔਲਾਦ ਨਾ ਪੈਦਾ ਕਰ ਸਕੇ ਤੇ ਕੋਈ ਕੋਹੇ ਨੂਰ ਤੇ ਕਲੇਮ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ ਤੇ ਐਡੀ ਵੱਡੀ ਪ੍ਰਾਪਰਟੀ ਤੇ ਕੋਈ। ਕਿੰਨੀ ਤਕੜੀ ਸੋਚ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਤੁਰੇ ਹੋਏ, ਪਲੈਨਿੰਗ ਕਿੰਨੀ ਤਕੜੀ ਸੀ। ਦੇਖੋ ਜੀ, ਜਿਹੜਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਬਣਦਾ ਵੀਰ ਜੀ, ਉਹ ਇਹ ਆ ਕਿ ਅੰਗਰੇਜ਼ ਸ਼ਸਤਰਾਂ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਲੜੇ, ਉਹ ਸੋਚ ਨਾਲ ਲੜੇ, ਦਿਮਾਗ ਨਾਲ ਲੜੇ। ਸਾਡੇ 'ਚ ਵੀ ਫੁੱਟ ਪਾਓ ਰਾਜ ਕਰੋ ਦੀ ਨੀਤੀ ਹਲੇ ਤੱਕ ਉਹੀ ਚੱਲਦੀ ਆ ਰਹੀ ਹੈ, ਸ਼ੁਰੂ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਸੀ ਜੀ। ਬਿਲਕੁਲ। ਤੋ ਇਹ ਆ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦਾ ਆਖਰੀ ਮਹਾਰਾਜਾ, ਮਹਾਰਾਜਾ ਦਲੀਪ ਸਿੰਘ ਦੇ ਜੀਵਨ ਦਾ ਦੁਖਾਂਤਮਈ ਅੰਤ। ਇਹ ਇਕੱਲਾ ਹੀ ਸ਼ਖਸ ਸੀ ਜਿਹੜਾ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਇਤਿਹਾਸ ਨੂੰ ਬਦਲ ਸਕਦਾ ਸੀ, ਇਹ ਮੈਨ ਹੂ ਕੁਡ ਹੈਵ ਚੇਂਜ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਹਿਸਟਰੀ। ਗਾਕੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ ਦੀ ਜੀ, ਇਹ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦਾ ਕੀ ਇਤਿਹਾਸ ਆ। ਇਹ ਬਿਲਡਿੰਗ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, ਇਹ ਲਗਭਗ ਸਾਰੀਆਂ ਬਿਲਡਿੰਗਾਂ, ਇੱਕ ਸਾਹਮਣੇ ਵਾਸ਼ਰੂਮ ਬਣੇ ਨੇ ਉਹ ਲਗਭਗ ਨਿਊ ਨੇ ਜੀ, ਬਾਕੀ ਸਾਰੀਆਂ ਲਗਭਗ 200 ਸਾਲ ਪੁਰਾਣੀਆਂ ਨੇ ਜੀ। ਛੋਟੀ ਇੱਟ ਦੀ ਬਣੀ ਹੋਈ ਹੈ, ਇਹਨੂੰ ਲਾਹੌਰੀ ਇੱਟ ਜਾਂ ਪਧੌੜੀ ਇੱਟ ਵੀ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਜੀ। ਚੂਨੇ ਅਤੇ ਗੁੜ ਦੇ ਨਾਲ ਚਨਾਈ ਕੀਤੀ ਗਈ ਹੈ, ਇਸਦੀ ਸੀਮੈਂਟ ਦੀ ਵਰਤੋਂ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ ਗਈ ਜੀ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਅੰਗਰੇਜ਼ਾਂ ਦਾ ਐਡਵਾਂਸ ਅਸਲਾ ਸਪਲਾਈ ਡਿਪੂ ਰਿਹਾ ਹੈ ਜੀ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੈਸਟ ਹਾਊਸ 'ਚ ਬਣਾਇਆ ਗਿਆ ਇਹਨੂੰ, ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹਨੂੰ ਨਹਿਰੀ ਵਿਭਾਗ ਨੂੰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ, ਇਰੀਗੇਸ਼ਨ ਡਿਪਾਰਟਮੈਂਟ ਕੋਲੇ ਵੀ ਰਹੀ ਹੈ ਇਹ ਜੀ। ਫਿਰ ਸਾਡੇ ਡਿਸਟ੍ਰਿਕਟ ਲੁਧਿਆਣਾ ਦੀ 3 ਸਾਲ ਇੱਥੇ ਸੈਸ਼ਨ ਕੋਰਟ ਵੀ ਲੱਗਦੀ ਰਹੀ ਹੈ ਜੀ। ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਕਹਿ ਲਓ ਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਮੋਈ ਬੈਠੀ ਹੈ ਕੋਠੀ ਆਪਣੀ ਜੀ ਜੀ, ਬਿਲਕੁਲ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਹਾਂਜੀ, ਕੰਧ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਲਸਤਰ ਹੋਮੀ, ਇਹ ਆਪਾਂ ਦੱਸਿਆ ਰੈਪਲੀਕਾ ਨਮੂਨੇ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਕੋਠੀਆਂ, ਇਹ ਸਾਰੀਆਂ ਇਮਾਰਤਾਂ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਬਣੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਨੇ, ਛੋਟੀ ਇੱਟ ਦੀਆਂ, ਚੂਨੇ ਤੇ ਗੁੜ ਦੇ ਨਾਲ ਚਨਾਈ। ਇਹ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸ ਰਹੀ ਆ, ਇਹ ਉਸ ਟਾਈਮ ਦਾ ਇਤਿਹਾਸ ਦਰਸਾ ਰਹੀ ਆ, ਮੂੰਹ ਬੋਲ ਦੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਨੇ ਇਹ। ਬਿਲਕੁਲ ਬਿਲਕੁਲ। ਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਗੱਲ ਕਰੀਏ, 3 ਸਾਲ ਸੈਸ਼ਨ ਕੋਰਟ ਲੱਗੀ। 1984 ਜਦੋਂ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋਇਆ, ਇੱਥੇ BSF ਦੀ ਛਾਉਣੀ ਵੀ ਬਣਾਈ ਗਈ ਇੱਥੇ। ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ ਜੀ। ਜਦੋਂ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਾੜਕੂ ਬਾਦ ਆਇਆ, ਵੀਰਾਨ ਕੋਠੀ, ਜੰਗਲ ਹੀ ਜੰਗਲ, ਆਲੇ ਦੁਆਲੇ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੀ, ਪੰਜਾਬ ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਇੱਥੇ ਲਿਆ ਕੇ ਬੇਦੋਸ਼ੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹੀਦ ਵੀ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਇਸ ਤਸੱਦਦ ਵੀ ਕੀਤਾ। ਇਸ ਨੂੰ ਤਸੱਦਦ ਦੀ ਕੋਠੀ ਵੀ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਜੀ। ਇਸ ਕੋਠੀ ਦਾ ਰੈਨੋਵੇਟ ਦਾ ਕੰਟਰੈਕਟ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਇਨਟੈਕ ਸੰਸਥਾ ਨੂੰ ਜੀ, ਇੰਡੀਅਨ ਨੈਸ਼ਨਲ ਟਰੱਸਟ ਫੋਰ ਆਰਟ ਐਂਡ ਕਲਚਰ ਹੈਰੀਟੇਜ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਵਿਰਾਸਤੀ ਰੂਪ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਕੇ ਅੱਜ ਸਾਡੀ ਝੋਲੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪਾਇਆ। ਅੱਜ ਇਸ ਕੋਠੀ ਦੀ ਦੇਖਭਾਲ ਪੰਜਾਬ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਰ ਰਹੀ ਆ। ਇਹਨਾਂ ਕਹਿੰਦਾ ਹੋਇਆ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਤੋਂ ਖਿਮਾ ਦਾ ਜਾਚਕਾਂ, ਗਲਤੀ ਲਈ ਖਿਮਾ ਮੰਗਦਾ, ਅੱਗੇ ਤੋਂ ਸਤਿਗੁਰੂ ਅੱਗੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰਦਾ ਕਿ ਹੋਰ ਬਲ ਬਖਸ਼ੋ ਤਾਂ ਜੋ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪੀੜ੍ਹੀ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸੇਧ ਦਿੰਦੇ ਰਹੀਏ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।